أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون صدق الله العظيم. یہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 45 سے آیت نمبر 50 تک چھ آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. گزشتہ دروس میں اور آیات میں بات چلی اللہ پاک نے اپنی قدرت کی وہ تمام نشانیاں اور چیزیں بیان فرمائی جو اس دنیا میں اللہ پاک نے انسان کے نفع کے لیے پیدا فرمائے ہیں. چاہے ان چیزوں کا تعلق زمین کے نظام سے ہے، چاہے ان کا تعلق آسمان کے نظام سے ہے، چاہے ان کا تعلق وہ سمندر اور پانی کے نظام سے. یہ جو آسمان کی جتنی چیزیں ہیں، سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، رات ہے، دن ہے، بادل ہے، بارش ہے، دیکھیں نا یہ علوی نظام ہے اوپر کا. لیکن اس نظام کا مقصد اس انسان کو فائدہ پہنچانا ہے، انسان اس سے خوب فائدہ اٹھا رہا ہے. اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا تعلق زمین سے ہے، فصلیں ہیں، پھل ہے، پھول ہے، پودے ہیں، ہریالی ہے، سبزہ ہے، مٹی ہے، یہ سب چیزیں ہیں، لیکن ان کا بھی زیادہ تر فائدہ کس کو ہے؟ انسان کو ہے، انسان فائدہ اٹھا رہا ہے. پھر تذکرہ فرمایا کہ سمندروں کا، پانی کا، ان میں چلنے والے بڑے بڑے بحری جہازوں کا، کہ وہ سارا نظام چل رہا ہے، تو اس کا بھی زیادہ تر فائدہ انسان کو ہے کہ آج دنیا کے سفر اس کے ذریعے سے ہوتے ہیں، عالمی تجارت سمندر کے راستے سے ہوتی ہے، یہ سب چیزیں انسان اس کے نفع سے فائدہ اٹھا رہا ہے. سمندر میں پیدا ہونے والی مچھلی ہے، اس سے انسان فائدہ اٹھا رہا ہے، سب چیزیں. تو اگر غور اور عبرت کی آنکھ سے دیکھا جائے تو کائنات اللہ نے اپنے اس انسان کے لیے مسخر کر دی، اس کے نفع کے لیے اس کے کام میں لگا دی، اور انسان اس سے زندگی کے ہر لمحے میں فائدہ اٹھا رہا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی اتنی بڑی طاقت اور قدرت والے بادشاہ کا خوف انسان کے دل میں کیوں پیدا نہیں ہو رہا، جس کے حکم کے تابع آسمانی نظام بھی ہے، زمینی نظام بھی ہے، سمندروں کا نظام بھی ہے. تو اگر وہ اللہ حکم دے تو یہ آسمان یا اس سے کوئی چیز گر جائے، سب ختم ہو جائے. زمین کو حکم دے اور زمین کھینچنا شروع کر دے تو سب ختم ہو جائے. سمندر کو حکم دے اور وہ پانی جوش میں آ جائے، شہروں کو مٹا دے، جیسے کبھی کبھی اس کے مناظر ہوتے ہیں، ہم اس کے نام رکھتے ہیں، بھئی سونامی آیا اور اس نے اتنی تباہی مچا دی. لیکن سونامی کس کے حکم سے آیا اور کس نے بھیجا، کس نے اس پانی کو حکم دیا، وہاں تک انسان کا ذہن نہیں جاتا. تو آج کی ان آیات میں اللہ پاک نے انسان کو اپنی اس قدرت کا احساس دلایا ہے کہ ساری چیزیں جس سے تم نفع حاصل کرتے ہو یہ میرے حکم کے تابع ہیں. اپنے اندر تقوی اور خوف پیدا کر لو آخرت کا، اس کی تیاری کر لو. ان آیات کا ترجمہ ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب اس انسان سے کہا جاتا ہے اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم، کہ ڈرو تم اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے، یعنی اس دنیا میں، وما خلفکم، اور اس عذاب سے بھی جو آگے چل کر آنا ہے، یعنی آخرت کا.
तुम तो दोनों चीज़ों का सामना करने के लिए तैयार रहो, दुनिया में भी आ सकता है आखिरत में भी। तो डर कर रहो, तक्वा इख्तियार कर लो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। वमा तअतीहिम मिन आयतिम मिन आयाति रब्बिहिम, लेकिन हकीकत क्या है कि जब अक्सर इंसानों के पास उनके रब की निशानियों में से कोई निशानी सामने आती है, इल्ला कानु अन्हा मुअरिज़ीन, तो ये उससे मुंह फेर लेते हैं, एरास करते हैं। वइज़ा क़ीला लहुम, और जब इस इंसान से कहा जाए, अनफिकू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, तुम खर्च करो उस रिज़्क में से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है, इसमें से खर्च भी करो। क़ाला लल्लज़ीना कफ़रू लिल्लज़ीना आमनू, तो काफिर ईमान वालों से कहते हैं बतौर मजाक, इस्तेहज़ाअन, क्या कहते हैं, अनुतइमु मन लौ यशाउल्लाहु अतअमहु, क्या हम उन्हें खिलाएं कि जिन्हें अगर अल्लाह चाहते तो ख़ुद खिला देते, अल्लाह ने उनको नहीं दिया और हमें कहा जा रहा है कि तुम दे दो। इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिम मुबीन, तुम तो खुली गुमराही के अंदर पड़े हुए हो। वयकुलूना, और ये मुनकिरीन कुफार कहते हैं, मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन, ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। कहते हो क़यामत आएगी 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 आएगी, कहाँ आई, इतना अरसा गुजर गया। मा यंज़ुरूना इल्ला सैहतन वाहिदा, अल्लाह पाक ने फरमाया ये लोग इंतज़ार कर रहे हैं सिर्फ एक ज़ोरदार आवाज़ की, सूर, सूर के फूंकने का इंतज़ार है। तख़ुज़ुहुम, जो चीख इनको पकड़ लेगी। वहुम यख़िस्सिमून, इस हाल में कि ये लोग उस वक्त आपस में झगड़ रहे होंगे। इंसान तो दुनिया के मामलात के अंदर फंसा हुआ होगा, क़यामत कायम हो जाएगी, तो ऐसी आनन फ़आनन कायम होगी कि फ़ला यस्तत्यून तौसिया, न तो ये ताकत कर रखेंगे किसी बात की वसीयत की कि कुछ कह सकें। वला इला अहलिहिम यरजिऊन, न अपने घर वालों की तरफ लौट कर जा सकेंगे, बस वो तो पकड़ उस जगह आएगी और सब ख़त्म हो जाएगा। तो इन आयात में मेरे अजीज़ों दोस्तों बुज़ुर्गों, आपने गौर किया कि अल्लाह पाक ने इस इंसान को तंबीह की कि इस दुनिया में भी इंसान ख़तरे में है और आखिरत में भी एक बड़ा सख्त दिन इनके सामने आ रहा है। इस दुनिया के अज़ाब से बचने के लिए और आखिरत के अज़ाब से बचने के लिए अल्लाह पाक ने एक आसान सी बात तजवीज़ फरमाई कि इत्तकू मा बैन अयदीकुम, तुम तक्वा वाली ज़िंदगी, अल्लाह के खौफ वाली ज़िंदगी को इख्तियार कर लो। बस तक्वा, जाहिर सी बात है कि तक्वा कोई लफ्ज़ नहीं है कि जिसको इंसान कहे और कहे जी मैं तो बड़ा मुत्तकी आदमी हूँ। आज तो ये लफ्ज़ बहुत सस्ता हो गया ना कि फ़लाँ बड़े मुत्तकी हैं और मैं बड़ा मुत्तकी हूँ। मैं बड़ा मुत्तकी हूँ यानी अपने आप को अंदर में समझ रहा होता हूँ, चाहे नहीं बोल रहा हूँ लेकिन दिल में अंदर सोच रहा होता हूँ कि भाई बहुत साहिब तक्वा हूँ मैं। तो तक्वा होना या मुत्तकी का होना ये तो एक कैफियत है दोस्तों, ये बंदे का अल्लाह पाक से एक ताल्लुक़ है और इसका इजहार उस वक्त होता है जब वाकई दुनिया में बंदे के सामने ऐसी हालत आ जाए कि एक तरफ अल्लाह की ज़ात हो और एक तरफ दुनिया हो। आसान सा नुस्खा है दोस्तों, मुश्किल नहीं है, अपने तक्वा को जांचने और उसको परखने के लिए कोई मुश्किल नहीं है, आसान सी बात है। आप देख लें दुनिया में रोज़मर्रा के मामलात में कितने मौके आते हैं कि हमारे सामने दो सूरतें होती कि आप चाहें तो अल्लाह की तरफ चले जाएं और चाहें तो आप दुनिया की तरफ चले जाएं। तो हम तो बासानी एक फ़ैसला कर जाते हैं कि भाई ज़िंदगी पड़ी है, अल्लाह से माफ़ी तो मांग लेंगे, वो उसके लिए तो बड़ा वक्त है, अभी फिल वक्त तो दुनिया कमा लेते हैं ना, अभी तो चले जाते हैं इसकी तरफ, दुनिया बना लेते हैं, बाद में फिर तौबा ताइब हो जाएंगे, मस्जिद को पकड़ लेंगे, अल्लाह पाक से माफ़ी मांग लेंगे अपने गुनाहों की। तो ये जो इंसान आज अगर अल्लाह के हुक्म पर फौरन दुनिया को तरजीह दे देता,
और सिर्फ इस धोखे में पढ़कर के ज़िंदगी है, माफ़ी तो कभी भी अल्लाह से मांग लेंगे, ये उस गुनाह के रास्ते पे चल लेता है तो बिल्कुल साफ हो गया कि मेरा तक़वे का वज़न कितना है और उसका पैमाना और उसका मैयार मेरे पास क्या है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों बुज़ुर्गों, इसके लिए बड़ी एक मेहनत और कोशिश और हिम्मत वो दरकार होती है। इंसान को अपने ऊपर मेहनत करनी होती है, अपने आप को बनाना होता है और उसके लिए अल्लाह पाक ने एक हल फरमाया। देखिए कुरान पाक एक आयत दूसरे आयत की तफसीर होती, उसका एक हल तजवीज़ फरमाया। सबसे ज़्यादा इंसान के साथ जो चीज़ रुकावट बनी हुई है, फितनतु उम्मती अलमाल, फरमाया मेरी उम्मत की सबसे बड़ी आजमाइश और फितना वो माल के ज़रिए से हो, वो माल है। तो इसलिए हल भी ये तजवीज़ किया कि अनफिकू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, दुनिया की इस पकड़ से निकलने के लिए एक इलाज दे रहा हूँ, नुस्खा दे रहा हूँ कि जो रिज़्क मैंने तुम्हें दिया, जो माल मैंने तुम्हें दिया, उसमें से मेरे रास्ते में खर्च करने की कुछ आदत डाल दो। तुम्हारा तो जाती है नहीं, मैंने दिया है। और फिर मैंने ये नहीं कहा कि उसको ले जाके किसी दरिया और कुएं में डाल दो, अपने इसी मुसलमान भाई पे जाके अपनी आंखों के सामने अपने हाथ से उसको खिला दो, उस पर खर्च कर लो, ये इलाज शुरू हो जाएगा तुम्हारे अंदर का। लेकिन जब ये नुस्खा आया इस उम्मत के सबसे पहले तबके के सामने, तो जो मुनकिरीन क़यामत थे, जिनको क़यामत पर इत्मीनान नहीं था, उन्होंने अल्लाह पाक की इस बात को भी मजाक बनाया और वो कहने लगे कि भाई ये तो अजीब बात हो गई, एक तरफ तुम कहते हो कि सबको देने और खिलाने वाली ज़ात अल्लाह की है, मुझे भी अल्लाह ने दिया तुम्हें भी, दूसरी तरफ फिर आके हमें कहते हो कि उस अल्लाह ने कहा है कि अपने माल में से उस गरीब पे खर्च कर लो। बात समझ रहे हैं, ये इनकी सोच थी। और कहा अगर वो अल्लाह जिसने मुझे दिया तुम्हें दिया चाहते तो उसको भी दे देते, उसको क्यों नहीं दिया। अल्लाह के हुक्म के सामने अपनी अकल की गुमराही को पेश किया। इसलिए ईमान तो इत्तेबा का नाम है दोस्तों। आज जो ये सोच और मिजाज हमें दी जा रही है कि भाई हर चीज़ की एक लॉजिक हो आपके पास, इल्लत हो, इसको पूछा करो, फ़राइज़ में और शायर में और नुसूस में इल्लतें और लॉजिक नहीं है, अल्लाह का हुक्म गालिब है, चाहे मेरी अकल में आए या ना आए। अब खर्च करने का हुक्म भी अल्लाह ने दिया, लेकिन इन्होंने उसका मजाक बनाया और कहा कि भाई ये तो अगर अल्लाह चाहते तो वो उसको खुद दे देते, जब अल्लाह ने नहीं दिया तो मैं उसको क्यों दूँ। तो ये तो अल्लाह का एक निज़ाम है कि अल्लाह पाक बाज़ बंदों को बाज़ के लिए वास्ता बना देते हैं दोस्त। जबी तो ये दुनिया का निज़ाम चल रहा है। ये एतराज़ करने वाले ने इतना नहीं सोचा कि अगर अल्लाह का ये ज़ाबता सब के लिए होता है ना भाई, अगर यहाँ बैठे हुए जितने अहबाब हैं अगर सबको अल्लाह पाक एक महीने में 10 लाख रुपए दे, एक मिसाल दे रहा हूँ, सबकी तनख्वाह 10 लाख हो, अलिफ की भी और या की भी, ए की भी और जेड की भी, सबकी 10 लाख हो, तो आप बताएं कि फिर खिदमत कौन करेगा। नहीं समझ में आएगा, सबकी हैसियत तो बराबर हो गई ना। ये तो अल्लाह ने एक तरतीब रखी, एक इंसान की ज़रूरत दूसरे इंसान से जोड़ दी। वो वाक़या है ना, हमारे बुज़ुर्गों ने लिखा है कि एक शख्स ने अपने वक्त के पैगंबर से कहा कि भाई ये बराबरी क्यों नहीं कि सब एक जैसे होते, दुनिया में सुकून ही सुकून होता, सब एक जैसे हो जाते। ये फ़र्क रखा अल्लाह ने, कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई दरमियाना है, कोई मारा मारा फिर रहा है, कोई घर बैठ के खा रहा है, तो एक जैसे होते। तो उस पैगंबर ने कहा भाई देखो ये तो अल्लाह की हिकमत है और अल्लाह की हिकमत को कबूल करना है। उसने कहा नहीं,
बराबरी अच्छी। आप अगर पैगंबर हैं तो अल्लाह से कहें कि सब बराबर हो जाए, देखो कैसे सुकून होगा। उनका ठीक। तो जब अल्लाह पाक से अर्ज की कि अल्लाह ये बंदा समझ नहीं रहा आपकी हिकमत को, ये कह रहा है कि सबको एक जैसा बराबर मिल जाए। अब अल्लाह पाक की तो कादिर मुतलक ज़ात है ना, सब कुछ कर सकते हैं। तो सब क्या हो गए उस इलाके में, सब एक हैसियत के बराबर हो गए, सबको एक जितनी दुनिया और असबाब दुनिया मिल गए। बात समझ रहे हैं ना, सब बराबर हो गए। अब ये ख्वाहिश थी ना नाकिस इंसान की सोच थी, सब बराबर हो गए। जब अगला दिन हुआ, ये सुबह ये साहब बाहर निकले, देखा भाई सब एक जैसे घूम रहे, सबकी सवारी एक है, सबका लिबास एक है, सबका अंदाज एक है, सबकी खुराक एक है। कहा देखो ये असल दुनिया है। लेकिन एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरे, तीन दिन गुजरे, भाई वो घर से कचरा उठाने वाला नहीं आ रहा, जमादार नहीं आ रहा। क्यों? कहा वो जमादार और आप बराबर हो गए, वो क्यों आएगा? आप उसको जमादार नहीं कह सकते, उसके पास भी उतनी दुनिया आ गई जितनी आपके पास आ गई। जब तीन चार पाँच दिन हुए, पूरे शहर में तअफ्फुन फैल गया, कचरा फैल गया, लोगों की निजासत और गंदगी फेंकने वाला कोई रहा नहीं। इसलिए कौन फेंकेगा, सब सेट है ना, सब बड़े हो गए। अब दिमाग फट रहे हैं गंदगी और बदबू की वजह से, और मुलाजिम कोई नहीं रहा, खादिम कोई नहीं रहा, कोई काम करने वाला नहीं, हर आदमी बराबर। ओ हो, अब समझ आ गई, वाकई अब समझ आ गई कि अल्लाह पाक की तकसीम हिकमत पर मबनी, वरना तो कौन जो है वो चीज़ बेचेगा, कौन दुकान लगाएगा, कौन सफाई करेगा, कौन निज़ाम संभालेगा। हर एक कहेगा जी मैं तो आपके जैसा, हम बराबर है तो मैं क्यों करूँ। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों बुज़ुर्गों, अल्लाह का हर अमल और फेल और फैसला हिकमत पर है, मैं और आप नहीं सोच सकते इसको। बाज़ दफ़ा जो दिल में परेशानी सी आ जाती है ना कि यार मुझे दुनिया बहुत कम मिली, ज़्यादा मिलती तो आज ये टेंशन नहीं होते, मैं बिल भी वक्त पर देता, फीस भी वक्त पर देता, दवाइयाँ भी वक्त पर होती, सब चीज़ें वक्त पर होती। देखो थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए, हमें नहीं पता कि जितनी मेरे पास है उससे अगर थोड़ा सा ज़्यादा होता तो पता नहीं मैं आज इस मस्जिद के सफ़े अव्वल में भी होता नहीं होता। मेरी सोच क्या होती, फ़िक्र क्या होती, अकीदा क्या होता, इखलाक और अमाल क्या होते। तो हर चीज़ अल्लाह पाक की इस दुनिया में हिकमत के साथ। तो जब अल्लाह की ज़ात मुहसिन हकीकी है, खालिक हकीकी है, तो बंदे के दिल में खौफ भी अल्लाह का हो, तकवा भी अल्लाह का हो, ताकि ये इस दुनिया में भी अल्लाह की पकड़ से बचें, आखिरत के अजाब से भी बच जाए और उस आखिरत की तैयारी करें। अल्लाह करीम मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। भाई मैंने जुम्मे के बयान के बाद भी अर्ज़ किया, आप साथियों से भी अर्ज़ है, इंशाल्लाह कल बरोज़ हफ्ता ईशा की नमाज़ के बाद इंशाल्लाह हमारी बड़ी अहम मजलिस है, तकरीब है, और बाहर से उलमा मेहमान हजरात भी तशरीफ़ लाएँगे। तो दो साल तालीम दीन कोर्स साथियों के लिए यहाँ चलता है, माशाल्लाह उसके साथी फारिग हो रहे हैं, दो बैच फारिग हुए हैं, उनकी खुसूसी तकरीब है कल ईशा के बाद, मस्तूरात की भी है, हजरात की भी है। आप तमाम अहबाब से, अहले महल्ला से मेरी ये दरख्वास्त है कि एहतमाम से शिरकत फरमाएं, लाजिमी। और देखें ये चीज़ें इस दुनिया में हमें आसानी से आज मुयस्सर है, कितने लोग इस चीज़ के लिए सफ़र करते हैं, इसको ढूंढते हैं कि भाई मुझे कुछ उलमा की सहबत मिल जाए, मैं उनकी बात सुन लूं। और आप तो खुशनसीब हैं कि आपके ये हजरत और बड़े लोग ये ख़ुद आपके लिए मेहमानों को यहाँ ले आते हैं। ये हमारे हज़रत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह का इखलास और उनकी दुआएं फ़िक्र थी। तो इतने अल्लाह वालों की उलमा की ज़्यारत हो जाती है, उनकी सहबत हो जाती है, उनसे काम की बातें सुनने को मिल जाती है। तो इसलिए कल एहतमाम से तशरीफ़ लाए, लाजिमी शिरकत करें। मस्तूरात की भी वहाँ तरतीब है बनात में। अल्लाह करीम आप सबको जज़ाए खैर नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिही।
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك.